सो यो गाइस, कैसे हो आप सभी? तो भाई आज हम लोग फिर से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। और भाई आज हम मतलब बनाएंगे अपना गेमिंग सेटअप, ठीक है। तो मतलब वो मेरे पास है तो नहीं, मैं फ़ोन पे खेल लूँगी क्योंकि मैं फ़ोन पे इससे ही बना पाऊँगा। और मैं ऐसे गेमिंग सेटअप पे ज़्यादा मैं खेलता ही नहीं बिल्कुल भी। अब मैं देखता हूँ, शिफ्ट होऊंगा मैं। तो अभी बनाते हैं, मॉनिटर बनाएंगे। वैसे तो हम ना रियल वाला नहीं, हम गेमिंग सेटअप बनाएंगे, बस रियल वाला नहीं बनाएंगे हम ना, ठीक है। पहले तो मेरे को बहुत अच्छी सी जगह ढूंढनी होगी बनाने के लिए। मेरे यहाँ एक काम करते हैं ना गाइस, ऐसे के बैक में, ठीक है। बैक में आ गए, हमें अपना वाले क्रिएट करना है। हो जा भाई, हो जा करता लोड हो रहा अभी। चलो भाई, हो गया। अभी हम लोग सारा सामान निकाल लेते हैं। तो हम पहले बनाएंगे अपना मॉनिटर, ठीक है। इसके लिए हमें चाहिए थोड़ा ब्लैक कोटा, नहीं सॉरी ग्रे कोटा, थोड़ा बहुत चाहिए स्लैब, नहीं स्लैब नहीं, ग्लासेस, ओके। और हमें और चाहिए ये वाले लीव, नहीं ये वाले लीव्स, ये वाली वुड। चलो अभी बनाते हैं हम लोग स्टैंड बनाएंगे अभी। तो पहले हम, ठीक है, चलो गेम लैग हो गया, ऐड आ गया, हट मैं एक सेकेंड इसका डाल लेते हैं। वो तो ऐड नहीं आएंगे भाई। चलो ये बनिए उसका स्टैंड। लेट्स गो, पूरा बराबर बनाना भाई, पूरा अच्छे से। चलो भाई, अभी पूरा हो गया सही। अभी हमें ऐसे इसको ऊपर ले जाना है, ठीक है। ऐसे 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 स्टैंड बनाना है एक। चलो, और हम बनाएंगे ट्रिपल मॉनिटर के। एक बार ब्लॉक्स काउंट कर लेता हूँ, 1 2 3 4 5 6 7, और 1 2 3 4 5 6
एक और बढ़ाना 7, लेट्स गो। हो गया बराबर बराबर, ठीक है। अभी कॉर्नर्स के लिए 2 ब्लॉक और बढ़ा देना है, ठीक है, मतलब 1 ब्लॉक और बढ़ा देना है, ठीक है। फिर आपको ऐसे ऊपर ले जाना है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ब्लॉक से ऊपर ले जाना है, नहीं 10 नहीं, सॉरी 8 ब्लॉक्स को, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 7 और 8। जब ये बराबर हो जाए तो इन्हें ऐसे जोड़ देना, ठीक है। चलो, अब जब ऐसा हो जाए तो उसके पीछे अब आपको जाना है और इधर एक ब्लॉक लगाना है और ऐसे पीछे से इस जगह को कवर कर देना है, ठीक है। चलो मैं आपको करके मिलता हूँ कवर। चलो भाई, अभी पीछे का तो हो गया कंप्लीट। अभी हमें बनाना है इसके अंदर का थोड़ा एनिमेशन। अभी हम बनाएंगे ट्री, क्योंकि हम खेल रहे होंगे माइनक्राफ्ट। यहाँ लगा दी हमने ट्री, और अभी हम इसे पीछे से कवर कर देते हैं, जो दिख रहा है। और हम बाद में इसको पूरा वो कर देंगे, मतलब इसीलिए एक और लेयर चढ़ा देंगे, ठीक है। तो अभी हमें लगाना है ग्लास, और हाँ अभी हमें स्टील भी तो बनाना है ना। स्टीव बनाने के लिए मेरे को चाहिए स्टीव का हेड और एक चाहिए हमें ब्लू और थोड़ा ये वाला कलर वाला क्या उसका, और हेड, ठीक है इसको। और इसके हाथ में अभी हम लोग पिकैक्स रख देते हैं भाई। इसका भी मेरे पास जो पड़ा, मैं ग्रेट की पिकैक्स निकाली, ये उसका हाथ है और ये पकड़ी उसने पिकैक्स। अरे एक सेकंड, इसको भी पीछे बनाना पड़ेगा भाई। ये लेट्स गो। चलो अरे हाँ यार, ये ग्लास में लग पाएगा, छोड़ो। यहाँ पर अभी हम लोग ग्लास लगा देते हैं। तो भाई अभी ऐसा कुछ दिख रहा है। अभी हम लोग सीपीयू भी बनाएंगे, तो मैं इसे आपको पूरा करके मिल। चलो भाई, बन गया। अभी हमें बनाना है सीपीयू, तो उसके लिए हमें पूरी अपनी इन्वेंटरी क्लीन कर देनी है। सब हटा दो,
कंक्रीट और कंक्रीट से गलती कर दिया। नहीं, हमें लेना है कलरफुल क्लास। एक चलो मैं सीपी बनाता हूँ। आई थिंक सो भाई यार, बहुत लंबी वीडियो बन गया, इसलिए अगर ये आपको पसंद आया लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, तो इसका पार्ट 2 भी आ जाएगा। ठीक है, मिलते हैं कौन न्यू किसी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।